Welcome to our first video log. It didn't kind of turn out the way I wanted it, but क्या कर सकते हैं. Winter. मैंने सोचा था पहला ब्लॉग हम बाइक ही बनाएंगे, लेकिन विंटर की वजह से डिले करना पड़ा. तो ज़्यादा डिले करना भी मैंने सोचा कि ठीक नहीं है. तो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम सम प्लेस. तो आज हम जा रहे हैं अपने कज़न के घर, जो यारीपुरा में रहता है. जैसा कि आप देख रहे हैं, मौसम थोड़ा गीला ही है. I don't like this weather. तो चलिए आगे मिलते हैं आपसे और बातें करते हैं. हमारे सिर्फ 60 सब्सक्राइबर्स हैं, तो एटलीस्ट वो 60 तो सुन लेंगे. हम पहुंच चुके हैं संगम टोल पोस्ट पे, जैसा कि आप देख रहे हैं. अभी मैंने कहीं सुना है, आई डोंट नो ये सही है कि नहीं, बट अगर आपको टोल पोस्ट पे 2 या 3 मिनट से ज़्यादा वेट करना पड़ता है तो दे डोंट चार्ज यू एनीथिंग. आई डोंट नो ये सही है कि ऐसी किसी ने फैलाया है. कमेंट्स में बताइए. तो फिलहाल हमको 2 मिनट हो गए यहाँ पर, बट आई डोंट थिंक ये इतने, इनका दिल इतना बड़ा है कि ये बोलेंगे जाओ हम तुम्हें फ्री में यहाँ से पास होने देंगे. ऐसा नहीं हो रहा है यहाँ पर. तो ये मुझे समझ नहीं आ रहा. मतलब 4 लेने हैं लेकिन एक इनने बंद रखी है, सिर्फ 2 लेने खुली है. आई डोंट नो, फिर 4 लेने बनाने का फ़ायदा क्या है. लाइक एवरीथिंग एल्स. तो गाइस फाइनली हम यहाँ से निकल चुके हैं. अब हम आगे आपको मिलते हैं रास्ते में. तो चलिए गुड बाय. गुड बाय मीन्स यू कैन तुमसे ना हो पाएगा. दैट वुड बी अ मच बेटर ऑप्शन. व्हाई पीपल आर गोइंग फ्रॉम स्टडीज टू digital platforms. YouTube, TikTok, other videos, TikTok, TikTokers, जैसे और YouTube तो ट्रांजिशन करते हैं पढ़ाई छोड़कर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे. एंड उस क्योंकि मेरे ओपिनियन के हिसाब से मुझे लग रहा है कि पढ़ाई की जो डिग्री का पढ़ाई हम एक ऐसे सिस्टम में रहते हैं जहाँ पर एजुकेशन और डिग्री है 2 डिफरेंट एजुकेशन. आप अपने लिए कर सकते हैं, लेकिन डिग्री इज अ डिग्री फॉर अ जॉब. Stop correcting me every now and then. Okay? So Like now you're giving more precise words. I know you're giving me structure. So You're fired. future is digital. So instead of going by the society जो standard आपके लिए set कर रही है, conventional standards जो आपके लिए set हो रहे हैं, उनसे out of the box thinking की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. Sometimes you should do your own thing. But chart of the day is do your own thing. As long as it's not TikTok, of course. ये हम पहुंच चुके हैं भाई की दुकान पर. चलो चलते हैं अंदर. तो गाइस
पहुंच चुके हैं हम, देखिए दुकान। तो हम श्रीनगर से आते हैं बाइक की दुकान पे शॉपिंग करने के लिए, लॉयल्टी। अब वीडियो पे तो डिस्काउंट देना पड़ेगा भाई। डिस्काउंट देगा। हम निकल चुके हैं अब यारीपुरा से घर की तरफ। जैसा कि आप देख रहे हैं मौसम सही नहीं लग रहा है, इस पर मैं जल्द से जल्द वापस पहुंचना चाहता हूं। तो जो चीज़ें लानी थी वो हम ला चुके हैं। आई होप आपको नज़र आ रहा होगा। आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं। चलिए लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। चलिए थैंक यू।